अस्सलाम वालेकुम। शुरू अल्लाह के बाबरकत नाम से जो निहायत रहम वाला है। मैं हूँ रबी, आप देख रहे हैं रबी फूड सीक्रेट्स। खुश रहें, आबाद रहें, जहाँ भी रहें, दुआओं में याद रखें। तो आज हम बना रहे हैं बहुत ही मज़े की कड़ी पकौड़ा बनाएंगे हम बिल्कुल देसी स्टाइल से, देसी तरीक़ों से। तो इसको बनाने के लिए आपने वीडियो को एंड तक देखना है ताकि आप मुझसे भी बेहतर और मज़ेदार कड़ी पकौड़ा घर पे बना सकें। शुरू करती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने एक छाननी में ना लिया है बेसन मैंने लिया है 2 कप के करीब। इसे आपने अच्छे से छान लेना है क्योंकि मौसम ऐसा है, तो इसे छान लिया करें। और लस्सी मैंने ली है, मैंने दही नहीं लिया, आप दही भी ले सकते हैं, दही का लस्सी बना सकते हैं। तो मैंने जो प्योर चाटी की लस्सी होती है वही लिया है। और मैंने इसमें बेसन जो मैंने छानना था, इससे पहले मैं इसे भून लूँगी अच्छे से, इसकी ताकि कच्चापन ख़त्म हो जाए। ठंडा करके इसी लस्सी में इसे डाल देंगे और इसे हैंड बीटर के साथ बीट कर देंगे और अच्छे से इसके सारे लम्स ख़त्म कर देंगे। तो बिल्कुल भी कोई गुठली नहीं रहनी चाहिए, इतना आपने इसे बीट करना है। तो हम साथ में बना लेते हैं पेस्ट, जिसके लिए मैंने 1 टमाटर लिया। आप ज़्यादा भी ले सकते हैं, मेरी कड़ी काफ़ी ज़्यादा है तो कड़ी खट्टी वैसे भी होती है, तो टमाटर की इतनी ज़्यादा ज़रूर नहीं होती उसमें। तो टमाटर मैंने लिया है फ्रीज़ किया हुआ, जिसे छील के काट के डाल दिया। और हरी मिर्च ढेर सारी ली है मैंने, ये आधा पाव के करीब हरी मिर्चें हैं। उसमें लस्सी डाली है, आप पानी भी डाल सकते हैं। घी से मैं ये बना रही हूँ, तो आपने घी ही लेना है क्योंकि घी से ये ज़्यादा मज़ेदार बनती है। अगर आप ऑयल खाना चाहें तो ऑयल भी ले सकते हैं। घी को मैंने गर्म कर दिया है। ये मैंने 2 डोई के करीब, यानी कि 1 कप ये बनता है, ये मैंने घी का लिया है। इसे थोड़ा सा गर्म होने के बाद इसमें प्याज डाल दिया मैंने, एक बड़ा साइज़ का चॉप किया हुआ, और लहसुन अदरक का पेस्ट 2 चम्मच के करीब डालूंगी। और इसे अच्छे से फिर इसकी भुनाई करेंगे और इसके हल्का सा कलर गोल्डन आने पर इसमें मसाले डालेंगे। मसालों में 1 चम्मच भर के मैंने इसमें लाल मिर्च पाउडर डाला है, 1 चम्मच भर के मैंने इसमें हल्दी पाउडर डाला है। हल्दी पाउडर मैंने तकरीबन 2 चम्मच के करीब डाल दिया था ताकि इसका अच्छा सा कलर आए। आप 1 भी डाल सकते हैं अगर आपकी कड़ी थोड़ी है तो। नमक मैंने 1 चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा डाला है। सूखा धनिया पाउडर मैंने भर के 1 चम्मच डाला है। तो आपने इसे इतने ही मसाले जाएंगे, इसको अच्छे से भून लेना है। हरी मिर्चों और टमाटर का जो पेस्ट बना के रखा है वो इसमें शामिल करेंगे और इसकी अच्छे से भुनाई करेंगे जब तक ये घी नहीं छोड़ देता, अच्छे से भुना नहीं जाता तब तक इसको भुनेंगे। भुनने के बाद इसमें हम जो लस्सी वाला बना के रखा हुआ है वो इसमें शामिल करेंगे। तो इसे अच्छे से शामिल कर दें। इसमें बेसन और लस्सी है, सिर्फ लस्सी मैंने चाटी के लिए है, आप दूसरी भी ले सकते हैं। मैं ये लकड़ी वाले चूल्हे पे बना रही हूँ। बची हुई लस्सी भी मैंने इसमें डाल दी, शामिल कर दी, क्योंकि मुझे ढेर सारी कड़ी बनानी थी। कड़ी को बॉयल आने तक आप इसे रखेंगे और इसमें चमचा मुसलसल हिलाते रहेंगे, चमचे को बाहर नहीं निकालेंगे। बाहर निकालेंगे तो ये बाहर को गिर जाएगी, क्योंकि लस्सी होती है खट्टी, तो खट्टेपन से ये बाहर को उछाले मार के बाहर आ जाती है, इसलिए आपने इसे बाहर नहीं निकालना। ये 1.5 घंटे तक ये मेरी कड़ी हल्की आंच पे मैंने पकाई और पकने के बाद ये देखें माशाल्लाह से इसके ऊपर तरी भी आ गई हुई है। मैंने बाद में कोई इसमें तड़का नहीं लगाया, पहले ही मैंने इसे भून के पकाया है। तो ये देखिए जिस पे घी ऊपर खुद ही आ गया। इसको हल्की आंच पे आपने पकाना है, तेज़ करेंगे तो ये जल जाएगी, यानी कि पकेगी बहुत जल्दी, पर इसका वो फ्लेवर नहीं आएगा जो देसी माहौल में होता है। ढेर सारा धनिया डाल देंगे, चम्मच भर के हम इसमें गरम मसाले का डाल देंगे और इसमें कसूरी मेथी डालेंगे हाथों के साथ मसल के। इसकी बहुत अच्छी सी खुशबू आती है, तो आप ये ज़रूर डालिएगा, ये कड़ी की जान होती है। इसे ढक के फिर थोड़ी देर रख देंगे ताकि इसमें तरी दोबारा से आ जाए। तो ये हमारी कड़ी होगी ये तैयार। तो हम पकौड़ों का सामान बना लेते हैं, जिसमें मैंने ली है पालक आधा किलो, और मैंने बड़े साइज़ के 2 प्याज लिए हैं चॉप करके, और आलू मैंने 2 लिए हैं बड़े साइज़ के, इनको मैंने चॉप कर लिया था इस एंगल में। और धनिया लिया है, हरी मिर्चें ली हैं 3 से 4 अदद, लाल मिर्च पाउडर 1 चम्मच, आधे चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने इसमें नमक लिया है, हस्बे ज़रूरत आपने लेना है। सूखा धनिया का भी 1 चम्मच लिया है, कसूरी मेथी भी इसमें जाएगी क्योंकि पकौड़ों में भी बहुत अच्छी लगती है और बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। बेसन मैंने इसमें लिया है पहले 1.5 कप, फिर इसमें मैंने और इस्तेमाल होगा तो डाल देंगे। ये देखिए जी, अच्छे से इसको आपने छान लेना है ताकि कोई चीज़ भी इसमें ना जाए। हाथों की मदद से आपने इसको अच्छे से, ये देखिए इसमें कोई पानी कुछ भी नहीं डालना, पानी नहीं डालेंगे क्योंकि जो हमने धोई थी सब्जियां उनमें होता है पानी, इसलिए ये पानी फिर छोड़ देते हैं। इसलिए आप नमक डालने से वैसे भी पानी छूट जाता है, तो आप इसमें पानी ना शामिल करें। और भी मैंने इसमें थोड़ा सा लिया बेसन और इसे अच्छे से बना दिया। ये देखें ऐसा इसे बनाना है। तो इसे छोटे छोटे पकोड़े बनाएंगे हम। घी में ही मैं बना रही हूँ, आप ऑयल में भी बना सकते हैं। ये देखें
ये चूल्हे की आ गई, ये तेज़ भी हो जाती है, हल्की भी हो जाती है। आपने इसका ख्याल रखना होता है कि इस आपको कितनी चाहिए। अगर आप गैस और सिलेंडर पे बना रहे हैं तो आपने मीडियम साइज़ की आंच पर रखना है इसको, मीडियम फ्लेम पर। तो ये देखिए माशाल्लाह से हमारी कड़ी बन गई है और मैंने थोड़ी सी निकाली, इसे मैं फ्रीज़ करूँगी और बाकी को मैं पकोड़े डाल दूँगी। अगर आपने फ्रीज़ करनी हो तो पकोड़े ना डालें, क्योंकि जब आप बनाएंगे खाएंगे ना, दोबारा से फ्रीज से निकाल के उसे गर्म करके दोबारा उसमें नए ताज़े पकोड़े बना के डालेंगे तो बहुत मज़े की लगेगी। ऐसे लगेगा जैसे अभी बनाई है। और डिश आउट करेंगे अच्छे से। ये देखें तरी भी इसके साथ ही आ रही है माशाल्लाह से। ये देखें, इसे मैं सर्व करूँगी चावलों के साथ। बहुत ही मज़े के लगते हैं चावल कड़ी के साथ। आप इसे रोटी के साथ भी खा सकते हैं, नान के साथ भी। एंजॉय करें। कमेंट बॉक्स में अपनी राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा कि आपको मेरी कड़ी कैसी लगी। अगर अब तक आपने वीडियो देख ली तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मुझे दें इजाज़त अगली वीडियो तक के लिए। अल्लाह हाफिज़।